अज़बल बसमीम गोसअप इंटरटेनमेंट फाइव यूट्यूब चैनल पिर साजिद हुसैन शाह की जानब से मेरे तमाम सुनने वाले देखने वाले बहन भाई हो असल वरहल वबरकता आज की जो मैं वीडियो लेकर आया हूँ वो आपने थंबनेल के ऊपर भी पाल लिया डिस्क्रिप्शन भी देख ली कि हजरत इमाम हसन अलैहिस्सलाम का बताया हुआ उलाद के लिए वजीफ़ा इन शह जो भी ये वजीफा करेगा उसको इसी साल अल्लाह पाक उलाद से नवाज देगा बन पान का जो लोग शिकार हैं चाहे वो खातीन है चाहे वो, वो मर्द वजरात हैं उनके लिए खास अमल है हजरत सैदरा इमाम हसन आलाम से एक शख्स ने यह अमर पूछा था कि अल्लाह ताली मुझे उलाद अता फरमा दें कोई ऐसी चीज बताइए कि जब उन्होंने इस शख्स को यह अमल बताया तो अल्लाह ताला ने इस अमल के करने से दस बेटे अता फरमा दिए सुबह अल्लाह अल्लाह तला के सद के तमाम बेउलाद अफराद को औलाद की नमत से नवाजे आमीन आज का यह खास अमल, यह खास वजीफा उन बेउलाद जोरों के लिए है उन बे फैमिलीज़ के लिए हैं जो बहुत परेशान हैं जो औलाद की वजह से परेशान है अल्लाह तबारक वाता उन्हें नेक और साले और नरीना औलाद अता फ़रमाएंगे आपने बस जिस तरह मैं आपको अमल बता रहा हूँ वजीफ़ा बता रहा हूँ आपने इस खास अमल को उसी तरह करना है जैसे हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने बताया आज का ये खास अमल हजरत इमाम हसन अलैहिस्सलाम का बताया हुआ पाक अमल है इसको जरूर कर लें इंशाल्लाह आपकी उलाद नरीना जरूर होगी और अल्लाह पाक आपको भी उलाद से नवाज देगा इसके अलावा वक्तन, वक्तन आपको वज़ाफ के बारे में मैं बताता रहता हूँ और बता भी रहा हूँ चैनल को सब्सक्राइब करने से आपको रोजाना के इंशाल्लाह वज़ैफ भी मिलेंगे जिनसे लोग मुस्तफीद हो रहे हैं ये अमर खुद भी करें और दूसरों को भी बताएं ताकि दूसरों को भी इसका फायदा पहुंचे क्योंकि ये एक सदका जारिया है एक मरतबा हजरत इमाम हसन अलाम के पास एक मालदार आदमी आया और उसने कहा अय इम हसन अल्लाम मैं बहुत मालदार आदमी हूँ मगर अफसोस के साथ कि मेरे यहाँ कोई ओलाद नहीं है कोई ऐसी चीज़ बताइए कोई ऐसा अमल बताइए जिससे मेरे पास मेरी ओलाद आ जाए मुझे उलाद अता फ़रमाइए अल्लाह ताल से दुआ मांगिए आप हज़रत सैद् इमाम हसन अल्लाम ने इर्शाद फरमाया अस्तगफ़ार पढ़ा करो उसने अस्तगफार पढ़ा और इतनी कसरत से पड़ा मर्तबा लगा। यानि वो पढ़ता था इसतफार की और इसफार की तस्बी पढ़ने की बदौलत उसकी बरकत से अल्लाह दस बेटे अता फरमाए आप भी कोई भी आप में से भी कोई भी इसतफार की तस्वी रोजाना की बुनियाद पर रोजाना सात सौ मरतबा पढ़ना शुरू कर दे यानी सात तस्बी रोजाना पढ़ना शुरू कर दे इन श्ला पैतन पाक के सदके आपको भी अल्लाह ताली उलाद की नमत से नवाज देगा और यह बहुत ताकतवर अमर है जिसने भी किया उसको अल्लाह ताला ने उलाद की नेमत से नवाज दिया लिहाजा आप भी इस वजीफे से भरपूर फ़ायदा उठाएं, अल्लाह ताला की आप पर नजर करम होगी आमीन इनशा नबी करीम खात्मन नबी जीन हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्ला वसल्लम का फरमान है कि जुम्मे के दिन तमाम जुम्मे का दिन जो है वो तमाम दिनों का सरदार है इसके अलावा अल्लाह ताला ने इसी दिन में हज़रत आदम अल्सम को पैदा किया और इसी दिन में हज़रत आदम अल्लम को ज़मीन पर उतारा गया इसी ही दिन में उनकी वफ़ात हुई इसी ही दिन में एक साथ आसी है कि बंदा उस वक़्त जिस चीज़ सवाल करें जो दुआ करे वो कबूल होती है अल्लाह ताला उसको अता फरमाएगा अल्लाह ताला उसको अता फरमाएगा इन शाह बस आपने इससे जैसे वजीफा बताया है उसके ऊपर अमल करें बशरत के आप जब दुआ मांगते हैं एक चीज याद रखिएगा बशर्त के वो हरम का सवाल ना करें उस दिन में कियामत कैम होगी कोई मुकरर फरिश्ता मतलब ये है कि कोई भी बंदा हराम के हवाले से कोई गलत काम के हवाले से दुआ ना मांगे क्योंकि उस दिन क्या मत कैम होगी कोई मुकर फरिश्ता और आसमान जमीन और हवाओ पहाड़ और दरिया ऐसा नहीं कि जुम्मे के दिन से डरता ना हो नबी करीम खातमनबी जीन हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्ला वसलम ने फरमाया कि इन दिनों, से, दिनों से, दिन में से तमाम दिनों में से बेहतरीन दिन जिसमें सूरज निकलता है जुम्मे का दिन है उसी दिन हजरत आदम पैदा हुए और उसी दिन जन्नत में दाखिल किए गए और उसी दिन वहां से निकाले गए और भी उस जुम्मे के दिन ही होगी ये जो अम्बल है ये वजीफा आपने दिन में किसी भी वक्त कर लेना है जब आपका वक्त हो इस वजीफे को करने के लिए वक्त की कोई कैद नहीं है जब भी आपको वक्त मिले आप इसको पूरे यकसोई से कर सकते हैं आपने दो रकात नमाज सलात दौड़ का पढ़नी है उसके बाद एक गिलास पानी भरकर अपने पास रख लेना है जब आप नमाज से फारग हो जाएं तो उसके बाद सात मरतबा दूद इब्राहिमी पढ़ना है और सात मरतबा सूरह फाते पढ़नी है और सूर्य फातह पढ़ने के बाद एक तस्वीर आपने ईया का नाबदो व्याया का नस्तीन की पढ़नी है फिर आखिर में सात मरतबरूद इब्राहिमी पढ़ना है ये मर पूरा हो जाए आपने जो पानी का भरो हुआ गिलास रखा था उस पर फूक मार देनी है उसके बाद आपने दुआ के लिए हाथ उठाने हैं और दुआ में आपने मखसूस अलफाज शामिल कर देने हैं वह अलफ़ाज क्या है अयल्लाह अकेली जात की अच्छी लगती है हम तो औलाद वाले अच्छे लगते हैं या अल्लाह ताला आप आ दे हमें औलाद फरमा ये भी अपने से दुआ मांगनी है इसमें यह हिस्से शामिल कर लेना है इसके अलावा आपने अपने दिल से जो भी अल्फाज जो भी आह निकले वो अल्लाह ताला से दुआ में मांगनी है और अगर गरा कर इन तहाई आजजी से आपने अल्लाह ताला से दुआ मांगनी है जिस गिलास पर आपने दम किया था वो आपने ख़ुद भी पीना है फिर अपनी बीवी को अपने शोर को जो जिसने भी वजीफा किया है उसको भी पिलाना है वजीफा आपने रोज़ाना बायदगी से करना है इसके अलावा चलते फिरते आज की तस्वीर और अल्लाह ताला के इसमें मुबारक या लतीफ़ों का विद जारी रखे जब भी याद आए तो आप आज तकफरल्ला और या लतीफ़ को अपनी ज़बान पर जारी रखा करें इन श्ला आप पर बहुत जर्द करम हो जाएगा अल्लाह पाक आपको बहुत जर्द उलादिना अता फ़रमाएगा अल्लाह पाक से दुआ बार ताला हमें मांगना नहीं आता बिन मांगे अता फ़रमा आप, आप दुआ के लिए हाथ उठाएं बार मांगना नहीं आता बिन मांगे अता फ़रमा नेक मकसद के लिए दुआ की है हमारी दुआ मंजूर कर गलतियाँ कोतियाँ माफ़ कर अपने साथ के अलावा किसी का ज न कर अपनी जात के अलावा किसी का मोहताज न कर आमीन सुम आमीन गोसप इंटरटेनमेंट फाइव को सब्सक्राइब करें आइकन को प्रेस करें पीर साजिद हुसैन शाह की जानिब से वालेकुम शेयर करें सबके जा रही है शुक्रिया